नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे YouTube चैनल ऑल इन वन देव हिंदी में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। आपको जो इस वीडियो में है एक कैमरा स्टैंड का अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो दोस्तों दिखा रहे हैं आपको, जो इसमें वीडियो दिखा रहे हैं आपको, जो देख लीजिए पूरा वीडियो किस तरह का जो है प्रोडक्ट निकलता है। हमने इस जो पेटीएम मॉल से इसे ऑनलाइन किया था और ये जो है प्रोडक्ट हमारे पास आ चुका है और इसका जो अनबॉक्सिंग हम आप लोगों के सामने खोल कर दिखा रहे हैं बिल्कुल लाइव। तो दोस्तों, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियो का इन्फॉर्मेशन आपको जो मिलता रहे। तो दोस्तों, आपको अगर यह वीडियो पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए और आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही और मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।